दोस्तों मेरे पास एक सुजुकी एसएस ओल्ड मॉडल गाड़ी आई हुई थी। अब ये गाड़ी का मैंने जैसे एक साउंड आ रहा था, साउंड जो हो रहा था तो उसका मैंने आप लोग को वीडियो बना नहीं पाया। तो उसमें क्या जल्दी से जल्द मैंने गाड़ी को ओपन कर दिया और इसमें क्या प्रॉब्लम हो रहा था कि गाड़ी में एक साउंड आ रहा था, वो टिक टिक करके बंद नहीं हो रहा था। तो आपको ये वीडियो के अंदर बताऊंगा कि क्या चीज़ का साउंड था। एक तो ये हो गया। दूसरा, ये गाड़ी के अंदर जैसे आप स्टार्ट करोगे, स्टार्ट करने के बाद सिलो जैसे रुकना चाहिए वो सिलो नहीं रुक रही थी। ये गाड़ी का एक सिलो नहीं रुक रहा था, एक साउंड था, एक स्टार्टिंग प्रॉब्लम था। ये गाड़ी के अंदर तीनों प्रॉब्लम मैंने सॉल्व कर चुका हूँ। और तीनों प्रॉब्लम किस लिए हो रहा था, पहले तो मैंने कार्बोरेटर चेंज करके देखा मैंने, तभी भी गाड़ी स्लो नहीं रुक रही थी और स्टार्टिंग प्रॉब्लम हो रहा था। तो ये गाड़ी में कैसे है, एक जो स्लो में नहीं रुक रही उसका जो होता है कार्बोरेटर भी समझ लो ख़राब हो गया था। और दूसरा जो होता है वाल भी ख़राब हो चुका था। दोनों मैंने चेंज कर दिया हूँ। तो ये प्रॉब्लम 100% सॉल्व हो चुका है। और दूसरा जो आवाज़ जो साउंड आ रहा था गाड़ी के अंदर, उस साउंड का जो होता है इसमें मैं बता दिया हूँ कि किस लिए साउंड आ रहा था। और ये तीनों चीज़ प्रॉब्लम 100% सॉल्व हो चुका। कभी आपके पास गाड़ी आई तो पहले आप लोग को क्या करना चाहिए, अगर सिलो में नहीं रुक रही है और स्टार्टिंग प्रॉब्लम हो रहा है तो पहले आप कार्बोरेटर को काम करके देख लेना चाहिए। नहीं तो आपके पास दूसरा कार्बोरेटर है तो डाल के देख लेना चाहिए। एक तो तरीका ये है। दूसरा तरीका, आप अपना नया अगर नया भी डाल दिए या दूसरा भी कार्बोरेटर डाल दिए तभी भी आपका स्टार्टिंग प्रॉब्लम और गाड़ी सिलो नहीं रुक रही है तो इसका वाल का ही प्रॉब्लम होता है। अभी एक गाड़ी के अंदर तीनों प्रॉब्लम था, तब ये तीनों प्रॉब्लम 100% सॉल्व हो चुका हुआ है। अब ये वीडियो नेक्स्ट आने वाली है। अभी वीडियो शुरू से लास्ट तक देखिए। ये मैंने बहुत अच्छा काम किया हूँ। इसी तरीका आप भी अपनी गाड़ी का काम कर सकते हो। आपके पास गाड़ी आई हुई है तो बहुत इजी से प्रॉब्लम को भी सॉल्व कर सकते हो। दोस्तों अभी आपको मैंने जो बताया है कि ये गाड़ी को अभी मुझे रिपेयरिंग करके इसे बना के इसको समझ लो 1 महीना हो चुका हुआ है। गाड़ी अभी बराबर परफेक्ट गाड़ी चल रही है। गाड़ी के अंदर कुछ प्रॉब्लम नहीं आ रहा है। अगर गाड़ी के अंदर कुछ प्रॉब्लम आता है, जो मैंने रिपेयरिंग मैंने किया, अगर वो प्रॉब्लम समझ लो 100% सॉल्व नहीं हो रहा तो मैं वीडियो अपलोड नहीं करता हूँ। क्योंकि क्या होता है, आप लोग को अच्छा चीज़ बताएंगे तो आप उसी तरीका यूज करोगे तो अच्छा रहता है। अगर कोई फेक वीडियो बनाया जिससे प्रॉब्लम को सॉल्व नहीं हो पाया, आप देखें हमारा वीडियो देख के आप काम किया, आपका प्रॉब्लम नहीं सॉल्व हुआ तो फ़ायदा नहीं हो वीडियो बना के वीडियो डाल के। तो मैं क्या करता हूँ, पहले गाड़ी सक्सेसफुल होता है, जैसे अच्छे से अच्छा गाड़ी बन जाता है, चलने लगता है, गाड़ी के अंदर कुछ प्रॉब्लम नहीं आता है, तभी मैं वीडियो अपलोड करता हूँ। वापस रिपीट कर रहा हूँ, ये गाड़ी का बना के मुझे 1 महीने के आसपास हो चुका हुआ है। दोस्तों आप देख रहे होंगे सुजुकी एसएस ए ओल्ड मॉडल गाड़ी है। आपको पहले इंजन दिखा रहा हूँ, अब इसके बाद में आपको गाड़ी दिखा दे रहा हूँ मैं। अभी इसमें जो आवाज़ था मैंने आपको वीडियो में नहीं बता पाया। अभी आवाज़ इसमें किस लिए आ रहा था मैं उसके बारे में बताने जा रहा हूँ मैं। गाड़ी देख लीजिए, सुजुकी एसएस ओल्ड मॉडल की गाड़ी है। इसका जो इंजन होता है ये मैंने अभी आगे का जो होता है पूरा जिसको बोलते हैं हेड पूरा ओपन किया हूँ। इस साइड में मैग्नेट साइड में ओपन किया हूँ। आप सोचोगे कि अभी इसको क्या करेंगे, फिटिंग करने के बाद गाड़ी को वॉश करूँगा, गाड़ी को धुलाऊँगा। अभी इसका जो मैंने ओपन किया हूँ और आपको बताऊँगा कि इसको मैंने किस लिए ओपन किया, आपको दिखा दिया हूँ मैंने, इसलिए मैंने इसको पूरा ओपन किया हूँ। अब इसके बारे में जो आवाज़ इसके अंदर आ रहा था, बहुत दिन से आवाज़ ये गाड़ी में आ रहा है, 2-3 साल से ये गाड़ी के अंदर जो साउंड होता है जिसको बोलता है टिक टिक, जिसका मालूम पड़ता है टाइपिट जो होता है लूज है, तो उसी तरीका ये गाड़ी में साउंड आ रहा था। किस लिए साउंड आ रहा था ये वीडियो के अंदर आपको वो चीज़ बताने जा रहा हूँ मैं। अभी ये देखिए, इसका जो गाड़ी का जो साउंड आ रहा था, आपको ये वीडियो के अंदर 2 चीज़ इसके अंदर बताऊंगा। एक तो साउंड का और भी आपको देखना है, जैसे कोई भी चीज़ का, तो जैसे टाइमिंग सेटिंग और कुछ भी इसका वीडियो हमारे पास बनी हुई है। अभी आपको ये वीडियो के अंदर जो टिक टिक आवाज़ आता था वो, और जिसको बोलते हैं कंप्रेसर डाउन, तो उसका बारे में एक वीडियो के अंदर बताने जा रहा हूँ। कभी कभी थोड़ा हल्का से ऑयल लीकेज होता है, उसके बारे में वीडियो के अंदर बताऊँगा। अब ये सब चीज़ देख रहे हो आप पूरा, ये अभी आपको सब चीज़ें मैं दिखा रहा हूँ। इसमें क्या क्या चीज़ें गाड़ी के अंदर नहीं था अभी आपको ये दिखा दे रहा हूँ। ये जो बोलते हैं कोई डीकम्प्रेसर बोलता है, कोई बैलेंस का बोलता है, इसको घोड़ा बोला जाता है, सबका बोलने का अलग अलग तरीका। ये इसके अंदर नहीं था, ये देख लीजिए।
अभी ये नया लेके आया हूँ मैं, ये नहीं था। जिसका जो पट्टी होती है, पट्टी देखो टूटी हुई थी, ये पट्टी भी दूसरा लाना पड़ा। ये देख लीजिए पट्टी है, नया पट्टी है। अभी अगर आपको पैसे ये डालना है तो इसके साथ में आपको क्या क्या चीज़ लेना पड़ेगा। अगर आप सोचोगे साथ में आएगा, साथ में नहीं आता है, ये सब अलग अलग आता है। ये देखिए एक पट्टी, स्प्रिंग, एक वाशर, इतना चीज़ आपको लेना पड़ेगा। अभी ये सब चीज़, अभी ये जो होता है देखिए, जैसे कोई चिड़िया कोई टाइपिड बोलते हैं जैसे, तो सबका बोलने का तरीका अलग अलग होता है। ये क्या होता है, इसके ऊपर ये चलता है, ये देखिए। तो यहाँ जब आता है ये देखिए, तो थोड़ा से गाड़ी में साउंड आना चालू होता है, टिक टिक। तो इसलिए जो इसको कंपलसरी इसके अंदर लगा हुआ रहना चाहिए। अब देखो कैसे लगा हुआ रहता है, आपको दिखा दे रहा हूँ। बाद में मैं गाड़ी फिटिंग कर दूँगा, ये आपको खाली दिखा दे रहा है। देखिए इसी तरीके ये लगा रहता है। क्या काम करता है, ऐसे जो हाफ डाउन करता है, ये चलता है, ये समझ लो हाफ डाउन ऐसे करता है। ये ऊपर नीचे ऐसे होता है, तो जो इसका जो साउंड होता है तभी जा सकता है। अगर आप इसको नहीं लगाओगे, ये नहीं लगाओगे, तो साउंड आपकी गाड़ी में आता रहेंगे। जैसे टाइपिट आपका जो होता है, चिड़िया लूज है, चीज़ें टिक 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 आवाज़ आता रहेगा। तो आपको इसमें लगाना है। अब इसके अंदर नहीं था, मैं वापस रिपीट कर रहा हूँ, इसके अंदर नहीं था, हमने लेके आए, तो अभी वापस रिपीट कर रहा हूँ। इसको कोई बैलेंस रोड भी बोलता है, कोई घोड़ा भी बोलता है, कोई डिकम्प्रेसर का भी बोला जाता है। इसको सबका बोलने का अलग अलग तरीका है। आप दुकान में बोल सकते हैं। अभी दुकान वाले के पास मैंने भी गया था, इसको घोड़ा बोल रहे थे उन लोग, तो इसलिए मैं आपको बता रहा हूँ। इसको बैलेंस रोड भी बोला जाता है, बैलेंस के लिए लगा हुआ रहता है। तो अभी इसमें एक तो आपको ये बता दिया जो टिक टिक आवाज़ आता था। अब दूसरा बताने जा रहा हूँ मैं, जो गाड़ी में जो डिकम्प्रेसर से डाउन, जैसे कंप्रेसर डाउन हो जाता है तो उसका ही प्रॉब्लम बहुत ज़्यादा करके गाड़ी में आता है। तो कभी कभी क्या होता है, ये देखिए, ये वाल गाइड बोला जाता है। इसमें वाल लगा हुआ रहता है। वाल कौन से होता है, वाल इसको बोला जाता है और गाइड इसको बोला जाता है। तो इसको कोई भी मैकेनिक से, मैं तो नहीं चेंज करता, कोई भी मैकेनिक का चेंज करता हूँ तो बात अलग है। क्योंकि ये जो होता है टर्नर, जिसको लेड वाला बोलते हैं, वो ये चेंज करता है। तो अभी देखो एक ये मैंने दोनों भी चेंज करा दिया हूँ। देखिए जो दोनों वाल होता है, दोनों वाल का गाइड चेंज करा दिया हूँ मैं। तो अभी इसका जो होता है प्ले, इसमें अंदर प्ले हो जाता है, इसका डिकम्प्रेसर हो जाता है डाउन। और जो होता है डिकम्प्रेसर मतलब कैसे, कंप्रेसर जैसे इंजन में कुछ पावर नहीं रह जाता है तो उसमें प्रॉब्लम देता है, तो इसलिए इसको चेंज करना पड़ता है। कोई अच्छा लेट वाला या टर्नर रहेगा तो वो अच्छे से चेक करके आपको बता सकता है कि ये चीज़ ख़राब है कि नहीं है। अब ये देखिए, अभी पूरा मैं इसको फिटिंग करूँगा और इसमें बता दें, देखिए पूरा अभी नया डाल चुका हूँ। ये देखिए जो हेड में देखो वाल दिख रहा है, बड़ा एक छोटा वाल दिख रहा है, चेंज हुआ है। और अंदर जो देखो गाइड अंदर दिख रहा होगा, ये नया आ जाता है, इसको बोलता है गाइड। और इस तरफ भी, इस तरफ बराबर देखो नहीं दिखेगा, इस तरफ ज़्यादा है, डीप है। तो ये सब चेंज होता है। चेंज करने के लिए आपको ये सब ये ओपन करना पड़ता है पूरा, तब ये जाके ये दोनों वाल निकलता है। अब इसको फिटिंग कर देता हूँ। फिटिंग करने के बाद आपको दिखाऊंगा कि कैसे इसको फिटिंग किया जाता है, उसका तरीका। ये देखिए मैंने दोनों जो होता है ये फिटिंग कर दिए हैं चिड़िया को। टाइपिक जैसे रोकर कैम्प पूरा मैंने फिटिंग कर दिया हूँ। फिटिंग करने के बाद आपको मैं खाली ऐसे दिखा रहा हूँ। ये देखिए ये जो लगा हुआ है, बाद में और अच्छे से फिटिंग करके आपको दिखाता हूँ। ये देखिए ये जो बैलेंस होता है ऐसे काम करता है थोड़ा सा। ये देखिए यहाँ देखिए आपको दिख रहा हूँ, यहाँ ये देखिए इसमें लगा हुआ है। अब इसको मैं पूरा जो हेड होता है इसको पूरा फिटिंग करके फिर आपको दिखाऊंगा कि ये काम कैसे करता है। देखिए कभी भी आपको कोई नया मैकेनिक है उसको नहीं मालूम, उसके बारे में जानकारी बताता हूँ मैं। अभी जैसे यहाँ भी दो लगाओगे, जैसे यहाँ से छोटा जो एक्सल लगा हुआ रहता है, पिन जिसको बोला जाता है, अगर आपको लगाना है तो ये जो अंदर इसका थ्रेड होता है दोनों तरफ,
इसमें भी थ्रेड होता है, उसमें भी। तो इसको क्या करना चाहिए, थ्रेड का जो होता है आगे साइड में, ये साइड में करना चाहिए, अंदर नहीं करना चाहिए। इसलिए कंपनी ने दिया हुआ, कभी अगर नहीं निकलता है तो इसमें आप बोर्ड लगा के इसको ईजी से बाहर निकाल सकते हो। इसलिए कंपनी ने इसमें थ्रेड बनाया हुआ है। अब इसके अंदर एक पट्टी आता है, ये देखिए, ये जो पट्टी होता है इसमें पट्टी लगा हुआ रहना चाहिए। ये देखिए पट्टी क्या काम करता है, इधर का पिन, इधर का पिन, और जो कैम शेप है ये स्टॉप करके रखा रहता है, सब रोक के रखा हुआ रहता है, बाहर जैसे नहीं आना चाहिए। इसलिए ये कंपनी ने बना के दिया हुआ है कि बाहर इसको नहीं आना चाहिए। इसमें एक स्क्रू लगता है। आपको अभी मैंने समझ लो पूरा फिटिंग कर दिया हूँ। आपको मैं दिखाने जा रहा हूँ कि कैसे इसको समझ लो आप टाइमिंग सेटिंग कर सकते हो। अगर आपको ये लगाना है, जैसे देखिए गियर अगर लगाना है, जैसे टाइमिंग का जो गियर होता है अगर लगाना है, देखिए अगर आप ऐसे लगाओगे तो लग जाएगा। पहले आपको दिखना चाहिए कि इसके अंदर, ये देखिए इसके अंदर एक छोटा से निप्पल ऐसे बुच आता है, ये देखिए। तो यहाँ इसे लगा हुआ रहना चाहिए। कभी क्या होता है निकालने के टाइम में, ये जो कैम शॉप है निकालने के टाइम में गिर जाता है, तो इसको आपको देख के लगाना है। ये देखिए यहाँ इसको फिटिंग कर देना है, देखिए लग गया हुआ है। फिर उसके बाद में आपको टाइमिंग का जो गियर होता है फिर उसको लगाना चाहिए। अभी ये देखिए मैंने इसमें लगा चुका हूँ। अब इसका जो होता है बल्लन, ये लगाने से पहले आपको इसके अंदर एक वाशर, एक स्प्रिंग आता है। वाशर में देखिए कभी भी देखिए कि इसमें थोड़ा सा कट रहता है। ये जो कट रहता है तो आपको समझ लो ये बाहर रहना चाहिए, अपने तरफ रहना चाहिए। देखिए ऐसे रहना चाहिए। इसके अंदर स्प्रिंग रहता है, स्प्रिंग यहाँ फंसता है, इसके थ्रू से। इसमें देखो एक होल है, इसमें होल की वजह से इसमें फिटिंग होता है। एक किस लिए स्प्रिंग लगा हुआ रहता है, इसको हाफ डाउन करता है, इसलिए इसमें स्प्रिंग लगा हुआ रहता है। अब पहले आपको दिखा देना। अभी इसमें इसलिए आप सोचोगे कंपनी से नहीं लगा हुआ, कंपनी से लगा हुआ था। अगर लगा हुआ नहीं रहेगा, निशान नहीं रहता है, देखिए मार्किंग देखिए यहाँ पहले से ऑलरेडी लगा हुआ था। तो इसमें क्या हुआ मुझे वो नहीं पता, अभी इसमें तो था नहीं। अगर नहीं रहता तो देखिए यहाँ बराबर, देखिए यहाँ चारों तरफ है मार्किंग लगा हुआ है कि यहाँ इसमें सामान था। अगर सामान कोई भी चीज़ गाड़ी नहीं लगा हुआ है तो मैचिंग नहीं होता है। अभी इसमें फिटिंग कर दे रहा हूँ मैं। अभी ये देखिए मैंने जैसे आपको बताया था उसी तरीके मैं फिटिंग कर रहा हूँ। इसमें देखिए कभी भी 4 होल रहता है, 1 2 3 4। इसको जो टाइमिंग सेटिंग करने, ये देखिए टाइमिंग का सेटिंग करने समझ लो यहाँ से थोड़ा 19-20 रहता है, चलता है। तो इसमें ऐसे लगाना चाहिए कि आपको देखो ये बराबर इजी से जाता है। इधर जाने के बाद इधर होल है, इधर बराबर फिटिंग करना चाहिए। अब आप सोचोगे ऐसे रहना चाहिए, ऐसे नहीं रहता है। इसको अगर आपको लगाना है देखिए तो आप कैसे लगाओगे, तो इसको क्या करना चाहिए, घुमा के इसको ऐसे राउंड घुमाना चाहिए। देखिए ये देखिए घूम गया। तो उसके बाद में पट्टी लगाना चाहिए। ये देखिए मैंने इसको पट्टी लगा के अच्छे से टाइट कर दिया। अब इसमें लंकी 4 नंबर का लंकी लगता है, तो ये लंकी से मैंने टाइट कर दिया हूँ। अब जो पट्टी का क्या संबंध रहता है कि ये देखिए पट्टी यहाँ लगा हुआ है। पट्टी किस लिए लगा हुआ रहता है, देखिए बेंड है यहाँ। अब पहले वाली पट्टी देखिए ये टूटा हुआ था, तो इसमें ये नहीं लगा हुआ, समझ लो ये नहीं लगा था, तो मालूम पड़ता है इसलिए निकाल लिए हुए थे क्योंकि पट्टी मिल नहीं रहा होगा। पट्टी कभी कभी मिलता है, कभी कभी नहीं मिलता है। अगर आपको पट्टी नहीं मिल रहा है तो कुछ भी इसमें डाल के होल्डिंग करके लगाना चाहिए। अगर नहीं लगाओगे तो क्या काम करता है समझ लो, आपको निकाल के रखना ही पड़ेगा क्योंकि इसको स्टॉप करता है। ये जो चीज़ है पट्टी यहाँ दिख रहे हो, तो इसको दबा हुआ रहना चाहिए अंदर, इसको बाहर नहीं आता। बाहर आने के लिए पट्टी को बेंड करके कंपनी ने इसको बनाया हुआ है, तो ये बाहर नहीं आना चाहिए। अभी देखो बराबर मूव करता है, ये देखिए ये अपने आप ऐसे रिटर्न जाना चाहिए। ये देखिए तो अभी बराबर परफेक्ट बैठ गया हुआ है। इसी तरीके आप टाइमिंग सेटिंग कर सकते हो। इसी तरीके पहले आप अगर कभी भी लगा रहे हो तो इसको लगा के देख लेना चाहिए। ये देखिए तो इसको ऐसे काम करना चाहिए। अभी समझ लो, अभी मैं आपको अपर रिपीट कर रहा हूँ। आपको मैंने स्टार्ट करके नहीं बताया था कि कैसे इसमें साउंड आ रहा था। आप लोग मैकेनिक है, आप लोग को पता है टिक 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 करके आवाज़ से टाइपिट जो होता है लूज रहता है। इसी तरीके गाड़ी के अंदर आवाज़ आ रहा था।
तो मैंने ये सब चीज़ खोला तो इसके अंदर नहीं था। और खोलने के बाद वाल भी चेक किया, जो वाल भी कट हो गया था, वाल गाइड भी ख़राब हो चुका हुआ था। इसको अच्छे से बना चुका हूँ। अभी ये गाड़ी को मैं आपको पूरा फिटिंग करके आपको स्टार्ट करके दिखाऊंगा। इसका जो प्रॉब्लम होता है टिक टिक, ये 100% सॉल्व हो चुका हुआ है। अब इसमें आपको एक बात और बताने जा रहा हूँ। आपको मैं इसलिए बात बताने जा रहा हूँ कि आप लोग सोचोगे कि ये सर ऐसे बता रहे हैं, क्योंकि इसमें प्रॉब्लम ये हुआ था कि कोई भी, जैसे हमारे से भी चूक हो सकता है, हमारे से भी गलती हो सकता है। इसको कभी भी अगर आपको पैकिंग लगाना है, पैकिंग लगाने से पहले हल्का से जो ट्यूब होता है या ट्यूब आपके पास नहीं है, ग्रीस लगा के अच्छे से पैकिंग इसको लगा हुआ रहना चाहिए। अगर नहीं लगा हुआ रहता तो ये गाड़ी के अंदर क्या हो रहा था कि पूरा ऑयल जो होता है इंजन का गिर रहा था। किस लिए गिर रहा था मैं भी बता दे रहा हूँ, क्योंकि जो पैकिंग होता है, पैकिंग हल्का से बाहर आ चुका हुआ था, तो इसलिए पूरा ऑयल गिर चुका हुआ था। अभी इसमें जो पैकिंग मैं डाल रहा हूँ ओरिजिनल कंपनी का पैकिंग है। ओरिजिनल कंपनी की जो पैकिंग होता है परफेक्ट बैठता है। जैसे कोई दूसरी कंपनी का रहता है तो थोड़ा बैठने में प्रॉब्लम होता है। आपको वो भी दिखा दे रहा हूँ कि पैकिंग कैसे बराबर परफेक्ट बैठना चाहिए। ये देखिए जो पैकिंग होता है ऐसे बराबर परफेक्ट बैठना चाहिए। देखिए अभी ओरिजिनल है, देखिए बराबर बैठ रहा है। देखिए आपको मैं इसलिए बता रहा हूँ कि आपको थोड़ा ध्यान से करना चाहिए। कभी कभी अपने से भी गलती हो जाता है, ऐसे नहीं कि हमारे से गलती नहीं होता है। अभी मैं कभी भी काम करता हूँ, एक बार आदमी गलती करता है, दूसरी बार आदमी देख के लगाता है। अभी देखिए परफेक्ट समझ लो, आप ऐसे करोगे बराबर होल में बराबर मैच हो रहा है। देखिए अगर कभी आप जो ना लगा रहे हो तो उसमें थोड़ा सा ग्रीस लगा के या थोड़ा हल्का हल्का, जैसे आपके पास ट्यूब है ट्यूब लगा सकते हो, नहीं तो ग्रीस लगा के आप लगा सकते हो। ये पैकिंग बराबर परफेक्ट देख लेना चाहिए, बराबर होल में मैचिंग हो रहा है कि नहीं हो रहा है। कभी देखिए, ये देखिए हमारे पास ज़रूर कमेंट आएगा कि सर वो गाड़ी गंदा ही था, आपने गंदा लगा दिया। इसको हम क्लीन करेंगे, गाड़ी वॉश करेंगे अच्छे से, क्योंकि गाड़ी का पूरा इंजन देखिए पूरा ये सब ख़राब है। देखिए पूरा समझ लो बहुत गंदा है, तो इसको वॉश करना है। ये गाड़ी बहुत दूर से आया हुआ है रिपेयरिंग कराने के लिए, तो इसको बहुत अच्छे से रिपेयरिंग करके हम देंगे इसको। कि हमारा कस्टमर बहुत दूर से लंबे से आया हुआ है, 400 किलोमीटर दूर से आए हुए हैं ये गाड़ी लेके हमारे पास गाड़ी भेजे हुए हैं। तो अभी ये रिपेयरिंग करके मैं अच्छे से इसको क्योंकि कस्टमर जब हम इतना दूर से आए तो उसको पूरा गाड़ी को चेक करके देना चाहिए, क्या क्या चीज़ गाड़ी के अंदर प्रॉब्लम है, वो सब चीज़ गाड़ी को मैं सॉल्व कर दूँगा। अब ये जो गाड़ी के अंदर बहुत दिन से जो कस्टमर है बहुत दिन से प्रॉब्लम में थे कि गाड़ी का जो साउंड होता है वो साउंड नहीं जा रहा था, तो इसलिए हमारे पास लेके आए। साउंड का जो प्रॉब्लम था ज़्यादा करके इसमें नहीं था, इसलिए साउंड का प्रॉब्लम हो रहा था गाड़ी के अंदर। अभी ये सब फिटिंग कर दूँगा, वापस रिपीट करूँगा गाड़ी पूरा फिटिंग करके, फिर आपको इसको स्टार्ट करके दिखाऊँगा। वापस रिपीट करो, आपको मैंने गाड़ी का जो साउंड होता है वो सुनाया नहीं था। टिक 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 जो होता है जिससे लूज है इसका आवाज़ आता है, उसी तरीका इसमें आवाज़ आ रहा है। दोस्तों आपने जो देखे थे जो गाड़ी का मैंने जो हेड का काम किया था, अभी पूरी गाड़ी देखिए मैंने इसको समझ लो वॉश भी करा चुका हूँ और गाड़ी अच्छे से धुला चुका हूँ। देखो कहीं से भी गंदा नहीं है। आप सोचोगे गंदा निकलेगा नहीं, मट्टी है ये, मट्टी पूरा ऐसे मतलब लाल मट्टी है तो बराबर परफेक्ट निकल नहीं पा रहा था। इसमें देखिए पूरा वॉश हो चुका हुआ देखिए। तो इसका जो प्रॉब्लम था आवाज़ जो टिक टिक का आवाज़ साउंड आ रहा था। अभी ये गाड़ी को मैं स्टार्ट कर दे रहा हूँ, स्टार्ट करने के बाद आपको दिखाता हूँ इसका। आपको वापस रिपीट कर रहा हूँ, आपको ये गाड़ी का पहले मैंने साउंड नहीं सुनाया था, अभी वापस को स्टार्ट कर रहा हूँ। ये गाड़ी स्टार्ट हो रहा है देखिए। पहले जो पैकेट का आवाज़ आ रहा था, अभी देखिए आवाज़ ज़रा सी भी गाड़ी के अंदर नहीं आ रहा, साउंड नहीं आ रहा है। अभी अगर 10 कदम पीछे जाओगे तो आपको पता भी नहीं चलेगा गाड़ी स्टार्ट है कि नहीं है। अभी ये गाड़ी को मैंने वॉश करा के अच्छे से देखो रखा हूँ मैं। अभी ये गाड़ी मेरे पास पड़ी थी, अभी ये गाड़ी क्या है बाहर से आई थी, तो ये गाड़ी को मैंने अच्छे से इसको चला के, अभी कस्टमर समझ लो हमारे पास आने वाले हैं, तो अभी ये गाड़ी को अच्छे से क्लीन करके इसे सफ़ा करके अभी रखा मैंने। अब वो गाड़ी बराबर गाड़ी चल रही है, गाड़ी के अंदर अभी कुछ तकलीफ नहीं है, कुछ प्रॉब्लम नहीं है। अभी वापस स्कूटर आपको देकर दिखा दे रहा हूँ। देखिए